क्या आपने कभी सोचा है एरोप्लेन स्पेस में क्यों नहीं जाता? नॉर्मल प्लेन सिर्फ 45,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ते हैं और एडवांस जेट 51,000 फीट तक। लेकिन उसके ऊपर की ऊंचाई पर ना केवल हवा और ऑक्सीजन होता है। एरोप्लेन को उड़ने के लिए हवा और ऑक्सीजन दोनों चाहिए होता है। बिना हवा के उसके पंख ऊपर उड़ने की ताकत नहीं रख पाते और अगर ऑक्सीजन नहीं होगा तो इंजन बंद हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, स्पेस में बहुत ज़्यादा ठंड, ज़ीरो ग्रेविटी और खतरनाक हालत होते हैं, जिनके लिए एरोप्लेन कभी बना ही नहीं। इसलिए एरोप्लेन सिर्फ आसमान तक जा सकता है, लेकिन स्पेस में जाने के लिए रॉकेट चाहिए होता है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।